दोस्तों, मैंने आज तोते बनाए हैं। देखो मेरे तोते कैसे लग रहे हैं आपको। मैं आपको वीडियो दिखाऊंगी कैसे बनाने हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले हम ग्रीन क्ले लेके इसका राउंड बनाएंगे इसकी बॉडी के लिए। फिर इसकी आईज बनाएंगे। ये देखो मैंने आईज लगा दी। अब हम पंख लगाएंगे इसके दोनों। मैं पानी के लिए एक बर्तन बना देती हूँ। ये बन गया। अब हम इसमें पानी डालते हैं। देखो मेरे तोते पानी पी रहे हैं। कितने अच्छे बने हैं ना मेरे तोते। छोटा बेबी भी है और उसकी मम्मा। लाइक करें वीडियो।